बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आज आपके लिए बनाने जा रही हूँ सर्दियों की सौगात गाजर का हलवा। पहले मैं गाजरों को मैंने धो लिया है, धोने के बाद छील लिया है। अब मैं इसको कद्दूकस कर लूँगी। मैंने कद्दूकस कर लिया है इसको। अब इसकी तैयारी कर लेते हैं बनाने की। आधा कप ऑयल का डाल देंगे, 4 अदद इलायची डाल देंगे। जो 1 किलो गाजर मैंने कद्दूकस कर ली थी वो भी इसके अंदर डाल देंगे। अब इसको मिक्स कर देंगे। इसको हाई फ्लेम पे पकाएंगे हम। इसका पानी ड्राई होने तक हम इसको पकाते रहेंगे। इसको 6 से 7 मिनट हो गए हैं। अब इसके अंदर मैं डाल दूँगी चीनी। 1 किलो गाजर है तो 1 कप चीनी का जाएगा इसके अंदर। इसको भी मिक्स कर देंगे। चीनी अपना पानी छोड़ेगी। उसके बाद इसके अंदर पानी और दूध डालने की अभी ज़रूरत नहीं है। ये जैसे हम बाज़ार से लेके आते हैं रेस्टोरेंट से, उसी तरह का ये बनेगा हलवा। चीनी ने अपना पानी छोड़ दिया है, देख सकते हैं आप। इसको भी सुखा लेंगे। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। अब चीनी का पानी भी सूख गया है। अब इसके अंदर डाल देंगे मिल्क, 1 लीटर दूध। मिक्स कर देंगे। इसको उबाल आने तक हम इसी तरह इसको हिलाते रहेंगे। अब इसको बॉयल आ गया है। अब मैं इसकी फ्लेम को लो कर दूंगी। अब मैं 20 मिनट के लिए इसको छोड़ दूंगी ढक्कन लगा के लो। देख लेते हैं इसको। इसका दूध सूख गया है। इसको और मज़ीद सुखाएंगे दूध को। मैंने 3 से 4 बार चेक कर लिया था पहले भी, बीच बीच में। इसको छोड़ना नहीं है वरना ये नीचे से जल सकता है। अब मैं इसके अंदर डाल दूंगी पिस्ता, काजू और पिस्ता डाल दूंगी मैं इसके अंदर। अगर आपके पास है तो डाल दें वरना नहीं डालें। मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। अब आधा कप मैं खोए का डाल दूंगी इसके अंदर। मिक्स कर देंगे। खोया लास्ट में डालना है, पहले नहीं डालना। अच्छी तरह मिक्स कर देंगे इसको। अब ये तैयार हो गया है। अब मैंने डिश आउट कर लिया है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना मत भूलें।